सो हे गाइस, वेलकम बैक वंस अगेन। एंड आज की ब्लॉग की शुरुआत हो रही है दो बाइक से। हाँ, मैं इंट्रो नहीं देता भाई, इंट्रो इसमें स्टार्ट होता है, डायरेक्ट स्टार्ट होता। सो गाइस, बहुत दिनों बाद आप लोग देख रहे हो अपने चैनल पे जो है वो रॉयल इनफील्ड अपना। एंड विश्व भैया अपने साथ कभी आते नहीं गाइस। सो आज प्लान हुआ, आज तो संडे है, सो ड्रैग पॉइंट वगैरह नहीं जाते हैं, सो दैट्स वाई आज प्लान हुआ अपना। मैं बाइक धो रहा था एंड विश्व भैया आए और पूछे किधर जाएंगे। सो मैं भी बोला चलो फिर ब्लॉग वॉग शूट करेंगे। सो अभी निकल रहे हैं हम लोग। चेक दिस आउट। एंड इस पर भी नया टायर जो है वो डला लिया है गाइस हम लोगों ने। सो भाई लोग, आज बहुत दिनों बाद अपना भाई लोग का आप लोग देख रहे हो अपने चैनल पे। एंड जैसे कि अपना आकाश भाई, विश्व भैया एंड अपने साथ है वो नवीन भाई। सो सब लोग बहुत दिनों बाद दिख रहे हैं अपने चैनल पे। सो देखते हैं कहाँ जाना है। लास्ट टाइम दिखे थे गाइस जब हम लोग कर्नाटक गए थे जो टूर पे, तभी दिखे थे। बस बाद में ऑफिस कभी हम लोग ब्लॉग शूट नहीं किया, वो भी फैब में गए थे। सो चलते हैं, अभी देखते हैं कहाँ जाने का प्लान बनता है। ऐसे ही घूम के आते हैं गाइस। फ्यूल अप वगैरह करा लिया है हम लोगों ने। एंड बाय चेन धो रहा था गाइस, मैं आज चेन अच्छे तरीके से धोया है। शैडो भी बहुत इशू कर रही है, दैट्स वाई। बाकी अभी करना है गाइस हमें ब्लॉग को पब्लिक 7:15 को। सो रोज़ 7:15 को आएगा गाइस, 7:15 शाम का। सो 7:15 को थोड़ा फ्री होके चेक करना गाइस ब्लॉग वगैरह को। तो वॉच वगैरह नहीं पहना गाइस हम लोगों ने आज। एंड अभी तो मज़ा नहीं आएगा, हाईवे जाएंगे तब मज़ा आएगा, बिकॉज तब भगाएंगे गाइस दोनों बाइक्स। एंड बहुत दिनों बाद रॉयल इनफील्ड भी चलाएंगे, जिसका हम लोगों ने नाम नहीं रखा गाइस कुछ, जैसे कि अपना KTM का जो है वो शैडो है वैसे। चलिए चलता हूँ गाइस, मिलता हूँ आपसे आगे थोड़ी देर में। सो भाई लोग, हम लोग पहुँच चुके हैं कुछ इस तरीके की जगह पे। एंड अपना आकाश भाई भी ब्लॉग शूट कर रहे हैं पीछे बैठ के वहाँ पे। एंड भाई विश्व भैया के हाथ में जब बुलेट रहती है तब वो स्पीड नहीं जाते गाइस। तो मैं सोच रहा हूँ बाइक एक्सचेंज कर ले। वो स्पीड अप नहीं करते हैं गाइस जब उनके हाथ में KTM रहती है। अगर KTM है तो भाई अपनी जो शैडो है वो रहेगी तो बहुत भगाते हैं गाइस। देखते हैं आगे जाके अगर लेंगे तो ले लेंगे भाई। पीछे बैठ के अपना आकाश भाई भी ब्लॉग शूट कर रहा है भाई। शाम की आज तो संडे है तो शाम को ट्रैफिक चेक करिए भाई साहब। लेट्स मूव गाइस। आई डोंट नो पीछे है भी या नहीं विश्व भाई लोग। तो भाई लोग हम लोग रुके थे विश्व भैया के लिए यहाँ पे आके। भाई थोड़ा सा स्पीड अप किया है बस। भाई इनके हाथ में जब तक स्पोर्ट्स बाइक नहीं आती ना तब तक नहीं चलते हैं बस। स्ट्रेट चल बोलना, स्ट्रेट ही चलने का है और किधर है। स्ट्रेट चलना है भाई। बायना ब्रिज का रास्ता मतलब नहीं। व्हाट इज दिस मैन, व्हाट इज दिस नॉनसेंस। जाने जाना उसको बोलता हूँ गाइस विश्व भैया को ये बाइक लेने के लिए। ये बाइक ले बोल।
हाँ तो भाई लोग वो बाइक जो है वो भाग नहीं रही है बोलता, पता नहीं क्या सीन है। आकाश भाई पीछे बैठा है तो कैसा भागेगा भाई। भाग रहा नहीं क्या? आकाश तू उसमें बैठेगा? हाँ सो भाई लोग नाउ वी आर सो फुल क्लच हुई है गाइस अपनी जो है वो रॉयल इनफील्ड। एंड नवीन भाई अपना पिलियन। ओ फुल क्लच है भाई। भाई फुल क्लच है तो भाग नहीं रहा है बोल के बोल रहा विश्व भैया, कैसे नहीं भागेगा भाई। चेक दिस आउट 100 भाई, उनको भी आने देते हैं ना, मज़ा आएगा। वो तो आएंगे ही, अब देखना कैसे भागेंगे वो। भाई जो बुलेट का वाइब जो है ना भाई, क्या बताऊँ आपको भाई, वो बाइक भी नहीं जा रही है क्या अभी विश्व भाई के हाथ से। जाएंगे आप देखना कैसे आप जाएंगे। चल भाई। मेरे को लग रहा है ना नंबर प्लेट जो है आपकी मेरे को लगेगी। भाई हवा बहुत तेज है भाई, और ऊपर जाना जो रॉयल एनफील्ड बच्ची भाग नहीं रही है भाई अपनी रॉयल एनफील्ड। भाई फुल रेस दिया है मैंने, भागने का नाम ही नहीं ले रही है भाई। वो लीक चेक कर रहे भाई, लीक चेक कर रहे। वो क्या भाई, किधर रुकेंगे भाई? उधर ही रुकने का था, उधर ही रुकने का था, पीछे ही। यूटर्न लेंगे इधर से, आगे से यूटर्न है, फिर उधर से, उधर स्टार्टिंग से उधर। हाँ उधर यूटर्न लेके उधर ही रुकने का था। हाँ हाँ उधर ही किधर रुकने का था ना। सो भाई लोग यहाँ पे रुके अपन लोग बायना ब्रिज पे, एंड रॉयल एनफील्ड जो है वो भाग नहीं रही है। चेक दिस आउट बहुत दिनों बाद अपनी जो है वो आई हुई है चैनल पे। एंड यहाँ पे शैडो को धोया आएगा इस हम लोगों ने। हाँ गर्लफ्रेंड है आपका? बढ़ाएंगे ना उधर एक व्यू पॉइंट है, उधर जाएंगे। ऊपर गया था ना हम लोग, ऊपर में तब गया था हम लोग एक बार, रास्ता भी भूला मैं यार। मस्त दिखता उधर से, जाएंगे। दूर नहीं, इधर से सड़ा से अंदर जाके फिर ऐसा है। आज संडे ना भाई। हाँ संडे तो रुकता ही है भाई। उधर सब जीटी इंटरसेप्टर और सब था। हाँ इधर ये नहीं ना, अलाउड नहीं, क्या करेगा।
ये लोग रुकाना, ये लोग वही ना, नहीं अलाउड, मारेगा फाइन। नहीं, किसको भी नहीं, बाइक वाला कार वाला किसी को बाइक और कार को नहीं। चल रहा तो चलता, इधर नो पार्किंग का फाइन मारेगा। सबको पैसा मारेगा, 1 लाख मारने से सब लोग भाग जाएंगे। अच्छा, वही ना, सबको थोड़ी मारेगा। 1 लाख पुलिस का गाड़ी देखा तो भागेगा इधर से, ऐसा ही है ना सर। हाँ नहीं भाई, किधर भी मड़गट डाले हुए उधर ही है। एंड नंबर प्लेट का जो स्क्रू है वो निकल गया है भाई। सो देखते हैं क्या सीन बनता है। मिलता हूँ सबसे थोड़ी देर में। देखो गाइस, हम सागर के ब्लॉगिंग में आज रहे हैं। देखो गाइस, हम सागर के ब्लॉग में आए हैं आज। उसका माउंट अपने हाथ में है, इधर वीडियो शूट हो रहा है यहाँ पर। इधर आगे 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 से 1 2 3। ये देखिए गाइस, लोगों को चूतिया बना रहे हैं ये लोग। ये इसका आवाज दिखा के, इसका आवाज दिखा के ये देखो गाइस, आकाश का कान फट गया। अरे भाई दिखा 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 दिखा। भाई लोग फोन आया, आकाश भाई रोएगा। आकाश भाई कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? बस थोड़ा भाई ज़्यादा डालो। तो गाइस अभी साउंड कैसा लगा गाइस कमेंट में बताना। और गाइस अभी चेक कराएंगे अपना जो है केटीएम RC 200 का साउंड है। तो गाइस इसका साउंड चेक करिए, साउंड चेक करिए गाइस। इसका अब साउंड चेक करिए, उतने साउंड चेक करिए। यहाँ पे साउंड चेक कर रहे हैं। मिस्टर क्या लिखा है? मिस्टर मिस्टर रोल अंटर व्यवस्थित होता है। तू ये तो क्या अब इसका साउंड चेक तू करिए। ये क्या मेरे पास अजगर साउंड चेक करिए। साउंड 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 पीछे जा साउंड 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 चेक करिए। 1 2 3। आरसी को बुलेट का साइलेंसर है। नहीं भाई लोग, यहाँ पे ना हम लोग थोड़ा सा जो है वो मॉडिफिकेशन की है अपनी जो शैडो में। और अपना इसका नाम शैडो है तो शैडो में। और जो ये बाइक है उसमें भी मॉडिफिकेशन किया है। अदला बदली कर दिया है। अदला बदली कर दिया है। मतलब ये मोटा कैसे है पता नहीं, पर ये देखो ये कुछ सीनो है जुगाड़। देखना भाई लाइव तो देखना भाई, देखना भाई। देखना भाई। अरे ये देख लाइव रात ला। ये रखो कुछ सीनो है। इसका इंजन जो है वो इसमें है और इसका इंजन जो है वो इसमें है गाइस। ऐसा कुछ सीन क्या है हम लोगों ने मॉडिफिकेशन की है। तो हमारा इज्जत करना स्टार्ट क्यों कर रहा है? तो गाइस ये सब कार भी हमारा ये मेरा ये लगा गाइस। कार भी हमारा थोड़ा वहाँ पर दूर लगा है, दिखाना नहीं उनका ब्लॉगिंग में। अंकल देख रहा हो, अंकल चलता, अंकल हमारा ड्राइवर है। हमारा ड्राइवर है, इसको रखा है इसलिए हम थोड़ा दूर लगा के हम लोग थोड़ा ब्लॉगिंग कर रहे हैं। उसमें जब ब्लॉगिंग का जब सेटअप जो है वो उसमें है। और एक कार थी वो गई अभी आ सकता है। अगला बार दिखाएंगे, तभी फिर 100 का होगा तभी दिखाएंगे गाइस। तू भी आएगा ना भाई देखने के लिए? अभी हम बहुत बड़ा। सो भाई लोग, यहाँ पे हम लोगों ने थोड़ी मस्ती वस्ती की, फोटोशूट वगैरह सब किया है गाइस। एंड भाई लोग को भाई लोग ये चेक करिए, आकाश भाई का जो है वो हिडन टैलेंट। ये जो है वो आकाश भाई का हिडन टैलेंट है गाइस। सो अब हमारे पास बहुत सारे मतलब क्या है टैलेंटेड बॉयज है, जैसे कि अपना आकाश भाई स्कूल का क्या भाई सब सिखाएगा टैलेंटेड कैसा रहता है। हाँ ठीक है। सो यहाँ पे अभी निकलते हैं गाइस यहाँ से। एंड कहाँ पे जाना है अभी? टेम्पटेशन बोल रहा हूँ। सो अभी टेम्पटेशन के लिए निकलते हैं गाइस। सो वहाँ पे कुछ खाते पीते हैं एंड आते पीते नहीं, चाय मार के आते हैं वही जो भी करते हैं। सो निकलते हैं गाइस बैक। कार सब हमारे, हम लोग लेके रखा है उसको, बस सब कार मेरा। ये तार के पास देखा ना अभी, देखा क्या नहीं? नहीं तू बोल
तेरा होने दे, तू बोल, बाद में मैं बोलता। थोड़ा पीछे लेना भाई, मुंह पे। हाँ ठीक है। सो गाइस यहाँ पे कार सबका, वो कार भी मेरा ही है, तो वहाँ पे ड्राइवर को भी रुकाया हूँ मैं। तो उसको आगे नहीं लेके आता, वो आगे लेके आया तो थोड़ा बहुत दिक्कत हो जाएगा ब्लॉगिंग में। ब्लॉगिंग बाद में नहीं बनेगा मेरा, तो इतना ही गाइस, और कुछ नहीं। और ये ब्रिज कौन बांधा? ये ब्रिज तो आधा पैसा मैं दिया, आधा पैसा अपना मोदी, गवर्नमेंट ने दिया। ऐसे तो नहीं होता है। ये गौरी यहाँ पर, ये देखो हेल्पर। ओके ओके। ये रोड मट्टी वगैरह लेके निकले, इस पर रखा था मैंने यहाँ पे। एकला ही बांधा पूरा। तू बांधा क्या भाई? इसका टीम अलग है, इसका रोकड़ा लोग अलग है भाई। अरे साइड का बम्बू सब ये डाला है। टेम्पटेशन। सो भाई बकचोदी बहुत होती है। सो निकलते हम लोग यहाँ से एंड मिलता है गाइस सीधा आपसे बाइक पे। सो गाइस निकल रहे हम लोग यहाँ से एंड अपना रॉयल एनफील्ड का जो है वो साउंड चेक करिए भाई। न्यूट्रल में डालता हूँ भाई। भाई मजा आया। सो कुछ ऐसी साउंड है गाइस एंड फुल क्लच है भाई। सो इसकी जो है क्लच है वो फुल क्लच है। सो थोड़ा दिक्कत आ रही है एंड अपना जो नंबर प्लेट है वो अकड़ा है गाइस, थोड़ी सी। सीधा कर। तो गाइस जैसे कि मैंने बोला था आपको, उनके हाथ में जब स्पोर्ट बाइक नहीं है तो ऐसे चलती है भाई। आप मिलेंगे ना गाइस, नहीं मिलेंगे भाई। नंबर प्लेट तो सीधा कर मेरा भाई। इसका गाइस बोल्ट निकली हुई है नंबर प्लेट का। नंबर प्लेट सीधा कर, ऊपर कर। हाँ बस छोड़। सो अपनी जो है शैडो की नंबर प्लेट की जो स्क्रू है वो निकली हुई है। हाँ वास्को टेम्पटेशन। सो अभी निकली हुई, पहले से निकली थी गाइस, उसको मैंने एक स्क्रू डाला हुआ था, वो अभी शायद निकल गई है। एंड चलते हैं भाई लोग टेम्पटेशन। भाई इनको रास्ता कुछ पता नहीं भाई, तो आगे क्यों जा रहे हो? रिएक्शन लेंगे। हाँ लोग दिखा तो रेस करने का। तो अब लेंगे गाइस रिएक्शन अपनी जो है शैडो की। उसका रोड प्रेजेंस बहुत ज़्यादा है गाइस शैडो की। अब चेक करना गाइस यहाँ पे, चेक दैट आउट। भाई यहीं पे अंदर जाना है। हाँ पता है उन्हें। तो भाई लोग मंदिर का कुछ शायद आज कुछ है, लाइटिंग वगैरह सब चेक कर सकते हो आप लोग। सो भाई लोग चलते हैं, अभी सीधा मिलेंगे गाइस आपसे टेम्पटेशन में एंड तब तक वेट करना। सो मिलते हैं आपसे सीधा टेम्पटेशन में। सो भाई लोग हम लोग यहाँ पे खाना खाया, मतलब खाना ने कुछ खाया, पेस्ट्रीज वगैरह एंड रोल्स वगैरह खाए टेम्पटेशन में एंड निकल रहे गाइस घर की ओर। बाकी चेक करिए भाई अपनी जो है रॉयल इनफील्ड एंड शैडो। सो शैडो चलाएंगे शायद से भैया एंड हम लोग चलाएंगे रॉयल इनफील्ड।
सो क्या तुम वो गाड़ी पे शिफ्ट हो जाओ। गोवा का इधर रे, वन प्लेस इधर रे। कर क्या नॉट गोवा का। सो भाई लोग अभी नवीन भाई चलाएंगे अपनी जो है रॉयल एनफील्ड एंड इसके नंबर प्लेट का स्क्रू निकला हुआ है भाई। सो मिलते हैं गाइस सबसे। अभी कर देता हूँ गाइस मैं ब्लॉग को यहीं पे एंड, बिकॉज रात भी हो गई है एंड नवीन भाई भी चलाएंगे तो कर देता हूँ मैं ब्लॉग को यहीं पे एंड। मिलते हैं गाइस सबसे नेक्स्ट वाले ब्लॉग में। आई होप आप सब लोग को मेरा ब्लॉग पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब। सो अगले वाले वीडियो का वेट करना। बाय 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 बाय। सो मिलते हैं गाइस सबसे नेक्स्ट वाले ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय गाइस।